कंपनी है जो पूरे यूएई में पानी का सप्लाई करती है। और ये देखिए, ये सामने बोर्ड नज़र आ रहा होगा आपको हमारे पीछे, और ये कंपनी है। और ये इसके साथ जो इस तरफ अगर आप देखेंगे थोड़ा सा बैक साइड पे, ये कंपनी है। अंदर जाने की इजाज़त नहीं है यहाँ पे, लेकिन पूरा यूएई में अल मसाफी का जो पानी है ना, इस जगह से ही सप्लाई हो रहा है। यहाँ पर अब मासाफी का एक अपना वाटरफॉल है, झरना है, उन्होंने वहाँ पर इन्होंने प्लान बनाया है। हाँ, जो वहाँ पर जब प्योर पानी आ रहा है उसको उन लोग क्या फिल्टर करते हैं, नेचुरल पानी, यानी कि कुदरती पानी का चश्मा तो इधर है। हाँ जी फ्रेंड, ये देखिए बड़े बड़े ट्रक जो है ना निकल रहे हैं अंदर से पानी के भरे हुए, और ये पानी सप्लाई हो गया पूरे यूएई में। तो नेचुरल पानी है, कुदरती, बहुत ही नाइस खूबसूरत माहौल है इधर का, साफ़ सुथरी आबोहवा है, रहने के लिए पुरसकून जगह है। लेकिन दुबई से बहुत लंबा है। लेकिन दुबई से हम बहुत दूर आए हुए हैं, अभी हमें जाने में भी 2 से 2.5 घंटे लग जाएंगे, लेकिन मज़ा बड़ा आया रास्ते में, एंजॉय करते हुए आए हम। तो आपको मज़ीद दिखाते हैं आगे जाके। यहाँ पे वाटरफॉल है, काफ़ी में ही वाटरफॉल है, और वो वाटरफॉल हम आपको दिखाएंगे थोड़ा आगे जाके है। और ये देखें, ये वाला जो सेक्शन है ना फैक्ट्री का, ये वाला सेक्शन जो है, इसमें फिलिंग और पैकिंग डिपार्टमेंट, फिलिंग और पैकिंग है। यहाँ से लोड होकर फिर ये आगे जा रहा है पूरे यूएई में। ये जी सामने जो पैकिंग है, ये सारी साथी कंपनी होने के बाद जो है ना यूएई में सप्लाई हो रही है। ये जो बड़े बड़े कार्टन आपको नज़र आ रहे हैं ना सामने, तो ये पूरा सेटअप इसी को, ये बहुत बड़ा है, ये पीछे पहाड़ तक जाकर मिला हुआ है। रोड के ऊपर खड़े हैं सब। पूरे पहाड़ में गाँव बसे हैं, पहाड़ के बीच में मसाफी गांव जो है ना, ये एक्चुअल इसके राइट और लेफ्ट दोनों तरफ पहाड़ हैं। पहाड़ों के सेंटर में से रोड निकला हुआ है, और रोड के जो राइट लेफ्ट में बस गांव टाइप मंजर है, घर बने हुए हैं लोगों के रहने के लिए। बहुत प्यारा मंदिर है, खूबसूरत है देखने के लिए। और माशाल्लाह हमें तरह से बड़ा अच्छा लग रहा है। उम्मीद करते हैं कि आपको भी ये अच्छा लग रहा होगा, क्योंकि जो दुबई के रहने वाले लोग हैं ना, वो तो स्पेशली इन चीज़ों से बहुत दूर हैं, उनको देखने के लिए ये मंदिर नहीं मिल रहा। इसलिए हमने आज प्लान किया, सोचा तो चलो भाई आज थोड़ा सा हट के एक जो है ना व्लॉग बनाते हैं, जो एक नेचुरल का टाइप का हो, ताकि लोग इसको देख के एंजॉय करें। देखें इधर पहाड़ है और घास है, पौधे हैं, सारा मंजर एक खूबसूरत बना हुआ है, नेचुरल मंजर है। यानी कि बड़ा मज़ा आया हमें इधर आके, ताज़ा आबोहवा खा के। I've tried deleting all these memories since we
17. Somehow your ghost is still haunting me. Wish that we never met in January when you still loved her. Now every New Year gets blurry when I kiss strangers. Even when we're broken too, I'll admit it that I miss you. Even when we're broken too, I'll admit it that I miss you. Spend the night staring at ceilings while you're asleep, perfectly dreaming. Even when we're broken too, I'll admit it that I miss you. Spend the night staring at ceilings while you're asleep, perfectly dreaming. Even when we're broken too, I'll admit it that I miss you. ये जो मसाफी स्पोर्ट्स क्लब के पास से हम गुजर रहे हैं। कैसे पहाड़ों को चीर के ना रास्ता निकाला हुआ है रोड के। इन्होंने पहाड़ को कट कर करके अलग से रास्ता निकाला मसाफी जाने के लिए। फिर मसाफी से आपको जा सकते हैं दिब्बा रोड जा सकते हैं। ये दिब्बा को भी रोड जा रहा है जी। फुजीरा को भी जा रहा है ना। फुजीरा को अभी आगे से जाने का। फुजीरा आगे हुर्फकान फुजीरा हुर्फकान जा सकते हैं। ये कौन सा इलाका है? ये है मसाफी शहर है, छोटा सा शहर। ये टाउन बोलते हैं इंग्लिश में। मसाफी टाउन, ब्यूटीफुल टाउन है ये जी। पिंड है, पिंड कह लें हम अपनी जुबान में इसको पिंड कहते हैं जैसे ना। भाई तुम अपने इसमें पंजाबी मत बोलो, हिंदी में बोलो या तो उर्दू में बोलो, समझने वाले समझेंगे। पिंड बोले पिंड क्या बोलेंगे? पिंड जो पंजाबी लोग कहते हैं ना गाँव को, गाँव विलेज, हाँ वो है। गाड़ी के ऊपर फुल फोकस रखेंगे, पूरा जिम्मेदारी से बनाएगा। कैमरा सीधा
जाने के लिए। इन्होंने पहाड़ों से रास्ता बनाया, पहाड़ को कटिंग करके। बिल्कुल जी, ये है तो पूरे के पूरे पहाड़ ही हैं नज़र आ रहे। और बड़ी मौसम भी बहुत प्यारा है। हाँ नाविद भाई, मैं कहता हूँ आज का मौसम हल्का हल्का ठंडा है और मज़ेदार मौसम है। और हम लोग अभी हम लोग यहाँ पर है पहाड़ी इलाकों में, पहाड़ी इलाकों में घूम रहे हैं हम। अच्छा मंजर है। जब आप बहुत ज़्यादा थक जाए ना तो आपको इन इलाकों में निकल आना चाहिए, ऐसे मेंटली फ्रेश हो जाएंगे आप। I'm a sinner, but you're no saint. There's no winner but twisted complaints. So now जी you फ्रेंड्स, got देखें जी बहुत someone ही else's shoulder. जो है ना जंगली टाइप का मौसम माहौल, यानी कि दरख्त लगे हुए हैं पुराने और ये झाड़ियाँ सी हैं जो हम गुजरते हुए दूर से देखते हैं ना। आज मैं आपको बिल्कुल करीब से दिखा रहा हूँ ये झाड़ियाँ। और ये देखें, जब बारिश आती है ना इस इलाके में तो ये पूरा पानी से ना, ये इलाका पानी ने अपना रास्ता बनाया हुआ है इधर से गुजरने का। ये देखें, वो छोटा सा ब्रिज बना हुआ है। who is perfect, 'cause you're not. Slamming वो हम doors, गाड़ी रोड के उस पार खड़ी करके आए screaming loud. और ये देखिए इधर It was beautiful, all at first. ये अल रुमानी जो है जगह है। Yesterday got me going crazy, just मेन like the day before. दिब्बा की तरफ जाने वाली कोई रोड है। I'm going crazy. I need some saving. वो दूर तक दिखे कैसे घर बने हुए हैं, पता नहीं।